अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल प्रॉपर्टी नेटवर्क। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। व्यूवर्स, आज हम आपको जिस जगह का विज़िट करवाने लाए हैं, ये तकरीबन 1 एकड़ की जगह पे डेयरी फार्म बना हुआ है। माशाल्लाह से रनिंग में है, पिछले 3 सालों से ये अपना बिज़नेस कर रहे हैं। इस पूरी जगह का हम आपको विज़िट कराएंगे, यहाँ के ऑनर से मिलवाएंगे, क्या उनकी एक्सपर्टीज़ हैं, क्या क्या उनके एक्सपीरियंस है, वो सारी चीज़ें हम आपके साथ वो शेयर करेंगे। वीडियो का बिल्कुल हम यहाँ से वीडियो की हम शुरुआत करते हैं। मेरे जो है वो लेफ़्ट साइड पे इस जगह की एंट्रेंस है, मेन इस जगह की एंट्रेंस है। उसके बाद इन्होंने जो है वो चारे का सेटअप रखा हुआ है, फिर 2 रूम बनाए हुए हैं। इसी के आगे ओपन स्पेस इन्होंने रखा हुआ है। मेरे राइट साइड पे जो है वो छोटा सा इन्होंने कैटल का काम किया हुआ है, अपना गोट फार्मिंग और कैटल दोनों मिक्स करे हुए हैं। फिर आगे की तरफ हम बढ़ेंगे और ओनर से भी आपकी मुलाकात कराएंगे, जो पूरा डेयरी फार्मिंग के हवाले से यहाँ पे डिटेल आपको सारी बताएंगे। 2000 गज़ की जगह पे क्या स्ट्रक्चर होना चाहिए और 4000 गज़ या उससे बड़ी जगह पे कैसा स्ट्रक्चर होना चाहिए, इस वीडियो में हम आपको ये चीज़ें सारी डिटेल में बताएंगे और यहाँ के ओनर से भी जो है वो मिलवाएंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आप अपना नाम बताइएगा सबसे पहले। नाम है मेरा मंसूर भाई। ये टोटल एरिया माशाल्लाह काफ़ी बड़ा है, आप ये बताएंगे कितना बड़ा है ये एरिया है और कब से यहाँ पे आप काम कर रहे हैं? सर ये एरिया 1 एकड़ है और मैं तकरीबन माशाल्लाह 3 साल से काम कर रहा हूँ जी, और मेरा काम है डेयरी फार्म का। मंसूर भाई, 3 साल से आप ये काम कर रहे हैं, इस 3 साल के दौरान ये आपको कैसा बिज़नेस लगा? प्रॉफिटेबल बिज़नेस है या कैसी जगह है ये? प्रॉफिट अवेलेबल है क्योंकि माशाल्लाह ये हिलाल का काम है, रिस्क है और इसमें जो है ना हमारा डेयरी का काम है। प्रॉफिट तो है, प्रॉफिट के बगैर तो कोई कारोबार होता नहीं। लोग जो है वो ये चीज़ें सोचते हैं कि हमें अब इस तरफ दोबारा से जो है वो नेचर की तरफ आना चाहिए, वही चीज़ें लोग दोबारा से लेकर आ रहे हैं, सारी चीज़ें देसी इस्तेमाल हो रही हैं। टेट्रा पैक की तरफ से लोगों का रुझान अब हटता जा रहा है, क्योंकि कुछ भी आप कह लें, देसी माहौल के अंदर हम बीमार कम होते हैं और बहुत सारी बीमारियों से बचे रहते हैं। आपके ख्याल में लोगों को यहाँ पे आके काम ये कारोबार करना चाहिए या इससे दूर रहना चाहिए, किसी और काम की तरफ जाना चाहिए? नहीं, काम तो ये करना चाहिए क्योंकि अभी मेरे ख्याल से ये पाकिस्तान के अंदर टॉप पे काम चल रहा है। ये जो जानवरों का काम है, डेयरी फार्म हो गया, केटल फार्म हो गया, क्योंकि इस तरह अभी जो है कुर्बानी का जिस तरह का काम है, तो लोग अभी मेरे हिसाब से गडाप की तरफ भी काफ़ी लोग हैं जिनका रुझान ज़्यादा इसी काम के ऊपर है, डेयरी फार्म और केटल फार्म के ऊपर है। अच्छा मंसूर भाई, ये बताइएगा कि ये तकरीबन 4000 गज़ की ये जगह है, तो इसमें कितनी भैंसे की कैपेसिटी है और ये काम किस तरह करना चाहिए? आप इस बारे में कुछ गाइड करिएगा हमें। देखिए, काम करने के लिए तो 1000 गज़ भी बहुत ज़्यादा है, क्योंकि वो काम के नवे पे होता है कि हम लोग काम कितना बड़ा करना चाह रहे हैं। जैसे कि मेरे पास भैंसें हैं, मेरे पास तकरीबन माशाल्लाह 50 जानवर हैं माशाल्लाह, तो इसलिए मुझे बड़ी जगह चाहिए। मगर 1000 गज़ के अंदर आप 20 से 25 भैंसें रख सकते हैं। अगर आप कुर्बानी का काम करना चाह रहे हैं तो उसके लिए भी तकरीबन आप 50 जानवर 1000 गज़ में रख सकते हैं। तो ये 1000 गज़ माशाल्लाह इसमें अच्छे जानवर आ सकते हैं। भैंसों का काम करेंगे तो 20 से 25 भैंसें आ जाएंगी उसके अंदर, क्योंकि ज़ाहिर बात है और भी काम है ना, जैसे भैंसों का डक बन गया या पानी की टैंकियाँ बन गई, बाउंड्री वॉल हो गया, तो इसके लिए हमारे पास इतनी जगह बहुत है। 1000 गज़ के लिए हमारे पास वो जगह 1000 गज़ है। अब हम इस जगह पर आते हैं। ये थोड़ा बड़े पैमाने पे काम है, जिसका माशाल्लाह से रिटर्न भी मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, काफ़ी अच्छा रिटर्न होगा। 50 भैंसें हैं तो इसके अंदर जो है वो रिटर्न भी अच्छा आ रहा होगा। इस 50 भैंसों का सेटअप है, 4000 गज़ की जगह है, इसको आपने किस तरह डिवाइड किया? आप ये थोड़ा सा बताएंगे हमें कि इतनी बड़ी जगह में क्या क्या चीज़ें आपने बनाई हैं? 4000 गज़ में जो मैंने बनाया है, इसमें मैंने एक तो स्टोर बनाया है, जो वनडे के लिए रूम होते हैं वो मैंने बनाया है। इसके अलावा लेबर के लिए मैंने रूम बनाए हैं और इसके अलावा तकरीबन मैंने 1000 गज़ भी जगह छोड़ी है, जो जिसमें भैंसों का मैंने डक छोड़ा हुआ है। जो मतलब चुहाई होती है वो तो होती है उस पर पक्के पेड़े के बाद जो है ना हम लोग भैंसों को छोड़ते हैं बाहर डक में, जहाँ पानी पीती हैं और भैंसें घूमती हैं। 1000 गज़ पे वो छोड़ी हुई है। इसके अलावा मैंने कुछ बकरियों के लिए अलग से शेड बनाए हुए हैं और काफ़ी जगह मैंने छोड़ी हुई है, जो गाड़ियों के लिए आना जाना रास्ता भी है। और इसके अलावा इसमें 1000 गज़ और मेरे पास जगह फालतू में पड़ी हुई है अभी भी, जिसमें मेरे अभी इस 4000 गज़ में ये जगह भी बन गई हैं और मेरे पास 1000 गज़ एक्स्ट्रा पड़ी हुई भी है और 50 जानवर मेरे पास खड़े हैं इसके अंदर। यानी कि अब अगर हम इस चीज़ को देखें तो अराउंड इस वक्त इस जगह पे 100-110 के करीब जानवर मौजूद हैं, जिसमें आपने काफ़ी सारे एरिया जो है वो ओपन स्पेस भी रखा है। इतनी बड़ी जगह आपने यहाँ पे रखी है कि आराम से एट अ टाइम जो है वो 3 से 4 ट्रक भी यहाँ पे आराम से आ जाएँ। आराम से आ जाएंगे। अगर मैं चाहूँ तो इसी जगह के अंदर तकरीबन अभी मैं 100 जानवर और खड़ा कर सकता हूँ। जैसे कि कुर्बानी के जानवर हैं, कुर्बानी के लिए अगर मैं काम करना चाहूँ तो मैं 100 जानवर इसमें और जगह कर सकता हूँ। मतलब मैं ये जगह जो 4000 गज़ है इसमें मैं तकरीबन 150 जानवर रख सकता हूँ मैं।
व्यूअर्स थोड़ा सा इस जगह का हम विज़िट कराते हैं। मेरे बिल्कुल बैक साइड पे ये जगह है जिसमें भैंसें आ रही होती है। मंसूर भाई थोड़ा सा बैकग्राउंड पे बताइएगा, इस चीज़ को हम क्या कहते हैं? इसको हम कहते हैं भैंसों का डक, जो मतलब भैंसें उसमें होती है शेड में। शेड के बाद जब चुहाई होती है, चुहाई के बाद हम भैंसों को खोलते हैं बाहर। ठीक डक है। के अंदर जो वो घूमती रहती हैं और पानी वगैरह पीने के लिए इनके अंदर बने हुए टैंक, सही है। पानी भी पीती हैं और भैंसें घूमती हैं सारा दिन अंदर। रात को बैठी रहती हैं या 10-11-12 बजे तक यहाँ बैठी रहती हैं, क्योंकि फिलिंग का काम होता है, लाजमी सी बात है, 2 टाइम दूध की जो है वो निकल रहा होता है। हाँ। उसमें लाजमी इन्हें थोड़ा घूमने के लिए भी जगह चाहिए। जैसे वो घूमेगी, पानी पिएगी, तो वैसे उनकी एक वर्जिश होती है, एक वॉक होती है इनकी, तो वो उनके लिए फिर दूध भी बढ़ता है। वो आप कितना टाइम इन्हें ओपन रख रहे होते हैं घूमने फिरने के लिए? इन्हें ये कम से कम मैं तकरीबन 5 घंटे इनको, 5 से 6 घंटे मैं इनको ओपन छोड़ता हूँ। वो बाहर घूमती रहती है, डक के अंदर वो ओपन होती हैं। 50 भैंसें हैं मंसूर भाई, तो इसके अंदर जो है वो कोई प्रॉब्लम वगैरह तो नहीं होती? ये कितना बड़ा एरिया है जो आपने कवर अप यहाँ पे करा हुआ है इन चीज़ों? ये तकरीबन 550 गज है। 550 गज की जगह 50 भैंसों के लिए रखे है कि वो घूम फिर सकें। मज़ीद आगे की तरफ चलते हैं और आगे देखते हैं कि किस तरह सेटअप इन्होंने करा हुआ है और क्या क्या चीज़ें यहाँ पे बनी हुई हैं। व्यूअर्स अब हम इस जगह में आपको रिमेनिंग इसके पार्ट दिखाना स्टार्ट करते हैं। आपने आउटर एरिया देख लिया जहाँ पे भैंसें जा रही होती हैं घूमने फिरने का, इनका जो सेटअप होता है, पानी वगैरह जहाँ इन्हें पीना होता है। अब जहाँ पे स्टॉक किया जाता है चारा, हम वो एरिया दिखाएंगे। मेरे पीछे बैकग्राउंड पे ऑलरेडी यहाँ पे जो भैंसें हैं वो खड़ी हुई हैं, इस एरिया को भी डिस्क्राइब करेंगे। अब हम आगे चलते हैं। मंसूर भाई ये बताइएगा, ये हिस्सा आपने क्या चीज़ करी है और जो है इसको आप किस तरीके से जो है वो पूरा लेके मैनेज कर रहे हैं? थोड़ा सा ये बताएंगे कि ये पीछे क्या है, ये क्या चीज़ है? ये मैंने शेड बनाया है जी, और शेड के साथ ये एक मैंने स्टोर रूम बनाया है। स्टोर रूम बनाया है जिसमें भैंसों का वंडा वगैरह जो होता है या मेडिसिन जो होती हैं वो हम स्टोर के अंदर रखते हैं। इसके अलावा इसके बराबर में मैंने एक बनाया है, वो उनके लिए दाने के लिए, जहाँ पे वंडा बनता है भैंसों का। सही है। जो वंडा खाती हैं वो वंडा मैंने बनाया है, वो वंडे के लिए हम लोगों ने जगह बनाई है। इसके अलावा ये जो एरिया हमने छोड़ा हुआ है, ये यहाँ पे होते हैं जो लेबर है, लेबर के लिए, लेबर यहाँ पे बैठती है या मगर अगर सो जाए रात के लिए, तो ये लेबर के लिए मैंने छोड़ा हुआ है और बाकी वो स्टोर रूम मैंने बनाया है। अच्छा मंसूर भाई एक सवाल है जो बड़ा इंपॉर्टेंट है। बहुत सारे लोग जो हैं, ये आपने बनाया है शेड, ये जो बांस का बना हुआ है, बहुत सारे लोग लोहे का शेड बनाते हैं, इन दोनों में क्या फ़र्क है? इसमें फ़र्क ये है कि जो लोहे का शेड है वो जो है ना मजबूत है, मगर बारिशों के लिए मजबूत है, और ये इसलिए अच्छा है कि ये गर्मी के लिए बहुत अच्छा है। इसमें टेम्परेचर को कंट्रोल करता है, उस पर जो है ना वो हीट हो ज़्यादा होता है लोहे में, इसलिए हम लोग जो है ना वो नहीं बनाते शेड लोहे का। अच्छा व्यूअर्स एक चीज़ का ख्याल रखिएगा कि अगर आप पंजाब साइड पर हैं, लाहौर वगैरह है, किसी गांव देहात में, तो वहाँ मौसम बिल्कुल डिफरेंट होता है कंपैरेटिवली। अगर हम कराची की बात करें, कराची में गर्मी थोड़ी ज़्यादा होती है, इसलिए ये शेड ज़्यादा कामयाब है। ये शेड किस तरह बनता है इसके बारे में थोड़ा सा बताएंगे? आपने यही शेड क्यों बनवाया है? ये शेड इसलिए मैंने बनवाया है, ये जो इस तरफ वाला है वो भैंसों के लिए है, वो पक्का पेड़ा मैंने बनाया, ऊपर शेड बनाया है इसका मैंने लकड़ी का इसलिए हमने बनाया है ताकि जो है ना भैंसों को, जैसे गर्मी के मौसम है तो उनको ज़्यादा गर्मी ना हो, हीट ना हो, क्योंकि जो लोहे का शेड बनता है उसमें हीट होती है और इसमें हीट नहीं होती, ये ठंडा रहता है, ये जो भी मौसम हो उसमें ठंडा रहता है। अच्छा पीछे जो है वो चारे का पूरा काम चल रहा है, इस वक्त भैंसों को चारा दिया जा रहा है। अभी चुहाई का टाइम है, चुहाई चल रही है, तो वंडा भी लगा रहे हैं उनको, लेबर अपना काम कर रही है। अभी चुहाई चल रही है दूध की, चुहाई के बाद गाड़ी आएगी, सप्लाई वाली गाड़ी दूध ले जाएगी। अभी फ़िलहाल ये लेबर उनके लिए वंडा बना रहे हैं और वंडा लेबर पूरी जानवरों को खिला रहे हैं अभी। ठीक है जी। अच्छा मोहसिन भाई ये एक चीज़ बताइएगा कि एक भैंस ऑन एन एवरेज जो है वो एक दरमियानी भैंस कितना दूध दे रही होती है? एक भैंस मुख्तलिफ भैंसों का होता है, जैसे कि अच्छी भैंस है तो कम से कम एक भैंस जो है ना एक टाइम पे 8 किलो दूध देती है। ठीक है। और कुछ हल्की भैंसें होती है वो 5 किलो भी देती हैं। मतलब मैक्सिमम इनकी जो एवरेज होती है वो दिन में, मतलब दोनों टाइम का दूध तकरीबन 10 से लेकर 12 किलो तक, 13 किलो तक दूध देती है एक भैंस। अगर भैंस अच्छी है तो वो 15 किलो भी देती है, मतलब दोनों टाइम का 15 किलो दूध भी देती है। ठीक है जी। अब थोड़ा सा और मज़ीद हम बैकग्राउंड की तरफ अपने मूव होते हैं, मज़ीद और इस वीडियो को डिटेल में हम जानेंगे किस तरीके से क्या सेटअप होना चाहिए, वो हम आगे देखते हैं। अच्छा व्यूअर्स अब हम इस जगह पर आए हैं जहाँ पे भैंसें हैं, जिस शेड के अंदर हैं। मोहसिन भाई ये कितना बड़ा एरिया है, कितनी भैंसें हैं और किस तरीके का ये सेटअप है पीछे? ये एरिया जो है शेड, मेरा खाली जो शेड बना हुआ है जी, ये 30 बाय 90 का है, ये 400 गज का है। ये जो शेड खड़ा हुआ है इसके अंदर मेरा 60 कुंडा है, इसमें मैं आराम से 60 भैंसें बांध सकता हूँ। अगर छोटा जानवर हो तो वो 60 के बजाय 100 भी आ सकता है, मगर जो जानवर बड़े हैं जैसे भैंसें हैं या गाय हैं उनके लिए ये 60 जानवर का ये कुंडा है, इसमें 60 जानवर आ सकते हैं।
ये 400 गज पे शेड बना हुआ है। ये सिर्फ चुहाई के लिए जो पक्का पेड़ा बनाते हैं, ताकि ऊपर बांध के इनको दाना खिला के और इनके जो है ना चुहाई करके ये फिर जो है ना बाद में ये डक में चली जाती है बाहर। अच्छा, उल्टे हाथ पे मेरे जो है वो ये भैंसें खड़ी हैं, इसके बाद वो एरिया है जहाँ पे ये बाहर की तरफ जा रही होती हैं, जो कच्चा एरिया हम जो बनाते हैं। हाँ, ये बराबर में जो है ये शेड इसका डक है खाली। ये तकरीबन ये भी जो है ना 500-650 गज पे है और इनका रास्ता सेंटर से दिया हुआ है। ये चुहाई के बाद दाना खा के फिर इनको बाहर खोला जाता है, ये बाहर चली जाती हैं। ये जो उल्टे हाथ पे ये इनका खाली है जो है डक है ये। जैसे ये जो भैंस है मौसम भाई, एक ऑन एन एवरेज ये काफ़ी अच्छी भैंस माशाल्लाह दिख रही है। माशाल्लाह। और इसकी क्या, इसका ऑन एन एवरेज जो है वो एक दिन का 24 घंटे का लीटर का होगा एवरेज? इसका 24 घंटे का दूध जो है तकरीबन 15 किलो तक है, क्योंकि एक टाइम का ये 7 किलो 8 किलो 7 किलो 8 किलो एवरेज दे रही है। वीवर्स, 400 गज की ये जगह है जिसमें 50 से 60 भैंसें हैं। उसके अलावा 600 गज की वो जगह हो गई जिसके अंदर जो है वो ओपन एरिया भैंसों के लिए रखा है। 200 गज आप पीछे लगा लें, ये हम उस एरिया को कवर कर रहे हैं कि अगर आप 50 भैंसों का भी सेटअप करना चाहते हैं। मौसम भाई क्लियर करेगा, अगर कोई शख्स 50 भैंसों का सेटअप करना चाहता है तो वो 2000 गज के अंदर अपना काम आराम से कर सकता है। हाँ, अगर 2000 गज में काम करना चाह रहा है तो बहुत अच्छा बन जाएगा। अगर 1000 गज में करेंगे तो उनको फिर थोड़ी क्वांटिटी भैंसों की कम करनी पड़ेगी। जैसे अभी मेरे पास 50 भैंसें, तो वो 25 या 30 भैंसें पे वो 30 भैंसों का काम कर सकते हैं 1000 गज में। 2000 गज में आराम से 50 भैंस भी आ जाएगी, उसमें गाय वगैरह मिक्स करके, और इसके अंदर इसका डक भी बन जाएगा, पानी की टैंकियाँ बन जाएंगी और स्टोर रूम भी बन जाएंगे। थोड़ा सा हम और आगे की तरफ चलते हैं और मज़ीद देखते हैं कि क्या क्या चीज़ें यहाँ पर मौजूद हैं। ये व्यूअर्स पूरा शेड हो गया इनका, इसके बाद एक शेड मज़ीद और है। मज़ीद में इस जो पूरा एरिया आपने इसको इस तरह स्ट्रक्चर बहुत अच्छा माशाल्लाह से बनाया हुआ है। एक तरफ आपने जो है वो पूरी डेयरी फार्मिंग करी हुई है, साथ ही साथ आपने जो है वो छोटे कुर्बानी के जानवरों का भी सेटअप करे। हमारे बिल्कुल पीछे एक और जगह है जो तकरीबन 150-200 गज की जगह नज़र आ रही है। ये जगह आपने किस लिए रखी है? कुछ 2 भैंसें उधर और बच्चे उधर भी हैं। हाँ, देखिए ये मैंने जितनी भी पूरी जगह बनाई है वो मैंने नक्शे के मुताबिक बनाई है, एक सेटअप से बनाई है, ताकि कुर्बानी का जानवर मैं अलग कर सकूं और भैंसें जो दूध वाली चुहाई वाली मैं अलग कर सकूं। अच्छा, ये जो मैंने पीछे जगह बनाई हुई है वो तकरीबन 30 जानवर की है। उसमें मैंने 30 जानवर वो कुर्बानी के रखने। कुर्बानी के टाइम पे जैसे वो पीछे जो मैंने ओपन छोड़ा हुआ एरिया वो कच्ची मिट्टी का एरिया है, इसलिए कि रात के टाइम पे जैसे ये कुर्बानी के जानवर यहाँ वंडा खाते हैं, दाना खा के इसके बाद फिर मैं इनको बाहर बांध देता हूँ ताकि वो सुकून से बैठ सकें, और अपनी जो है ना वो पक्के पेड़े से वो उनको तकलीफ़ होती है तो मैंने बाहर इनको बांध देता हूँ। वो ठीक है मोहसिन भाई, ओवरऑल एक बहुत अच्छा फार्म हाउस जो है वो एक एकड़ पे हम बना सकते हैं अगर हम कमर्शियली बड़े सेटअप पे काम करना चाह रहे हैं, वरना छोटे इनिशियल स्टेज पे अगर हम काम करना चाह रहे हैं तो 2000 गज़ की जगह इनफ है इस काम के लिए। बिल्कुल बिल्कुल, 2000 गज़ हो या 1000 गज़ हो, अगर आप छोटे पैमाने पे काम करना चाह रहे हैं तो आपके लिए 1000 गज़ भी बहुत है। अगर आप उससे थोड़ा और ज़्यादा करना चाह रहे हैं तो 2000 गज़, अगर आप बड़े पैमाने पे काम करना चाह रहे हैं तो फिर तो जैसे मतलब जितना बड़ा काम उतनी बड़ी ज़मीन होनी चाहिए। फिर 1 एकड़ पे करें या 2 एकड़ पे करें, वो आपके उसके ऊपर डिपेंड करता है कि वो कितना बड़ा काम करना चाह रहे हैं। आखिरी इस एरिया का, इस पूरे डेयरी फार्म हाउस का एक एरिया और है जो हम कवर अप करेंगे, उसके बाद आपसे कुछ सवाल करेंगे जो बड़े ही इंपॉर्टेंट होंगे। वीवर्स, ये इसका एक और एरिया है इस जगह का पूरा। मंसूर भाई, ये एरिया आपने बिल्कुल अलग रखा हुआ है, ये कितना बड़ा एरिया है और ये आपने क्यों छोड़ा हुआ ये एरिया? ये एरिया मैंने तो पहले बनाया था बकरियों के लिए, ये तकरीबन 450 गज़ है। सही। इसमें ऐसे समझ लें 50 बाय 100 का है, ये 450 गज़ का है। इसमें मैंने आधा शेड छोड़ा हुआ है बनाया और आधा मैंने ओपन छोड़ा हुआ है, क्योंकि बकरियां मैंने यहाँ रखी हुई थी। अब मैंने कुछ बकरियां यहाँ से कहीं और जगह शिफ्ट कर दी हैं और बाकी कुछ बकरियां खड़ी हुई हैं। ये अब मैं अगले साल के लिए कुर्बानी के जानवरों के लिए तैयारी कर रहा हूँ। ये जितना शेड है इस शेड के अंदर मैं अभी बनाऊँगा सेटअप इनके लिए, कुर्बानी के जानवरों के लिए। तकरीबन मेरा इस शेड के अंदर 30 से 35 जानवर आ सकते हैं कुर्बानी के, 400 गज़ के अंदर। 400 गज़ के अंदर अगर हम ये देखें कितने बकरे और बकरियाँ इसमें आ सकते हैं? इसके अंदर मेरे पास 100 बकरी थी। 100 बकरे और बकरियां इस जगह पे आ सकते हैं। अगर हम इसके साथ गाय का सेटअप अलग करना चाहें वो एक अलग हो जाएगा। ये वो चीज़ है कि अगर डेयरी फार्म के साथ कोई बंदा गोट फार्मिंग या कैटल फार्मिंग की तरफ जाना चाहे तो वो आराम से बासानी 300-400 गज़ में भी अपना काम कर सकता है। अगर खाली वो सिर्फ जो है ना कैटल फार्म करना चाह रहा है तो कैटल फार्म के लिए मेरे हिसाब से 500 गज़ भी बहुत जगह है, क्योंकि अब देखें जैसे ये मेरी 450 गज़ जगह है। 450 गज़ में इसमें अंदर जो है ना शेड बना हुआ है और आधा ओपन एरिया है। ओपन एरिया अब मैंने अलग छोड़ा हुआ है ताकि जानवर को शाम को मैं बाहर बांध सकूं गर्मी के टाइम पे और रात को सर्दी के लिए अंदर में बांध दूं।
थोड़ा सा मूव करेंगे अगर, तो इन्हें भी वही चारा दिया जा रहा है जो बाकी दूसरे जानवरों को चारा दिया जा रहा है। तो ओवरऑल ये चारा भी तकरीबन यही खा रहे होते हैं ये? जी बिल्कुल यही खा रहे होते हैं, क्योंकि वो जो भैंसों का चारा बनता है उसी में से इन बच्चों को मैं देता हूँ, वो इसी में से खाते हैं। ये वो बच्चे हैं जिसको हम कहते हैं इस फील्ड में, हम जिसे कहते हैं कि ये बोनस है। बोनस है, ये बोनस है, ये हमारी एक बोनस है समझो, क्योंकि जितने भी भैंसें या गाय बच्चे देती हैं तो वो मैं छोटे, काफ़ी लोग छोटे होते हैं तो वो सेल कर देते हैं। मैं छोटे सेल नहीं करता हूँ, मैं इनको यहीं तैयार करता हूँ, अपनी वंडो जो भैंसों का वंडा है उसी वंडे में से इनको मैं तैयार करके फिर इनको मैं सेल करता हूँ। मोहसिन भाई जैसे ये 50 भैंसें हैं, मिसाल के तौर पे हम लेते हैं, अगर 50 भैंसें हैं तो उसमें कितने जो हैं वो मादा होने चाहिए और कितने नर जो है वो भैंसे होने चाहिए, ये आप बताएंगे? देखिए वो तो एक नसीब की बात है कि मादा कितने होते हैं, या एक सीज़न भी होती है और एक नसीब की बात भी होती है, मादा कितने होते हैं, नर कितने होते हैं। बड़ा ये है कि अभी इस वक्त जो सीज़न चल रही है वो ज़्यादा नरों की चल रही है, और कभी जो है ना सर्दी के अंदर फिर जो है ना इनके वो मादा ज़्यादा होते हैं। अभी गर्मी के टाइम पे इनके नर ज़्यादा होते हैं। अगर सर्दी में ब्रीड करते हैं तो फिर वो मादा भैंसें निकल रही होती हैं? हाँ मादा भैंसें निकल। अच्छा, जैसे ये 50 गाय हैं, अगर 50 भैंस है जी, इनके लिए कितने भैंसे आपने रखे हैं? 50 के लिए मतलब 50 अगर ये जो है वो दूध देने वाली भैंस अभी है? जानवर खड़े हुए हैं टोटल तकरीबन 50 जानवर है। 50 में से मेरे पास 25 से 30 जानवर जो है ना दूध वाले हैं, सही वाले हैं। बाकी मेरे पास 20 जानवर फालतू हैं, मतलब जो कुर्बानी के लिए मैंने रखे हुए हैं, या कुछ भैंसे गबन है या कुछ गाय गबन है, उस हिसाब से मेरे टोटल जानवर 50 हैं। एक भैंस अंदाज़न जो है वो अगर आप एक मुनासिब भैंस ख़रीदें वो कितने टाइम तक चल जाती है और उसके बाद उसका क्या होता है? अच्छा ऐसे देखें, भैंस जो है ना तकरीबन अच्छी भैंस जो नस्ली होती है वो 12 महीने या 14 महीने भी चुहाई करवाती है, 12 महीने से चुहाई करवाती है। अच्छा हल्की भैंस है वो 8 महीने 9 महीने 10 महीने चुहाई कराती है। चुहाई के बाद जब इसका दूध ख़त्म हो जाता है तो वो वापसी में हम लोग सेल कर देते हैं, या तो सेल करते हैं या तो गबन करके फिर यहीं छोड़ देते हैं अपने भैंसों के साथ खड़े थे, या तो फिर हम उनको वापसी सेल करते हैं। फिर वो एक भैंस अगर जो आप 2 लाख रुपए की भैंस लेंगे ताज़ी दूध वाली, तो वो आप जब इसको सेल करेंगे तो तकरीबन 1 20 1 25 1 30 की वो भैंस निकल जाती है वापसी में। यानी कि अल्लाह पाक ने इस काम में इतनी बरकत दी है कि नुकसान आपको नहीं हो पाता है इसमें? बिल्कुल नहीं होगा, क्योंकि ये जो है ना हिलाल काम है, पाक चीज़ है, दूध तो पाक है ना, तो हिलाल काम है ये, इसमें जो नुकसान वाली तो वो बात है ही नहीं। आपने इस जगह पे जो रखे हैं वो मुझे कामोरी नस्ल भी नज़र आ रही है। हाँ, ये और गुलाबी भी नज़र आ रहा है माशाल्लाह से। कामोरी भी है मेरे पास और गुलाबी भी है, और काफ़ी नस्ल थी मेरे पास जो अभी मैंने किसी और जगह पे शिफ्ट क्योंकि मुझे याद है मैं आज से 4-5 महीने पहले जब आया था तब आप छोटे बच्चे भी लेकर आए हुए थे जो कि हमें खुद बड़े पसंद आ गए थे वो बच्चे। जी बिल्कुल। तो ये साल के लिए आपने रखे हैं और सेपरेटली रखा है? ये सेपरेट रखा है मैंने, अलग रखा है इनको ना। अगर हम छोटे पैमाने पे भी कारोबार करते हैं तो ये जो बच्चे बिक रहे होते हैं ये बच्चे किस अंदाज़न रेटों पे जा रहे होते हैं? क्योंकि ये टोटल हमारा बोनस है, आप इसको किस कैलकुलेशन में ले रहे होते हैं? देखिए असल में बात यह है कि बच्चे की फिर सेहत पे होता है कि वो बच्चा सेहतमंद है, कमज़ोर है, कैसा है। अगर वो अच्छा है, सेहतमंद है, 7-8 महीने का बच्चा है तो तकरीबन वो 20 से 25 हज़ार रुपये का निकल जाता है माशाल्लाह से। मगर उनकी सेहत के ऊपर होता है, उनकी सेहत कैसी है। बरा मैंने जो अपनी गाय के बच्चे बेचे हैं वो मैंने 40 हज़ार के बेचे हैं, 50 के बेचे हैं। वो भैंसों के बछड़े भी मैंने तकरीबन 20 से 25-30 हज़ार रुपये के बेचे हैं मैंने। ये हमारी एक समझो बोनस है हमारा। मोहसिन भाई एक बड़ा और इम्पॉर्टेंट सवाल कि अगर कोई ऐसा शख्स आता है या हमारा कोई ऐसा क्लाइंट आता है, क्योंकि हम लोगों को बिज़नेस करवा के भी दे रहे होते हैं, आप ये फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करेंगे कि हम जो है वो लोगों को यहाँ पे कारोबार की सहूलियात भी दें? हाँ है, क्यों नहीं, हम यहाँ पे सहूलियत देते हैं लोगों को। इलाके के अंदर जैसे गडाप शहर के अंदर आजकल ज़मीनों का काम चल रहा है, 1000 गज पे, 2000 गज पे, एकड़ों पे काम चल रहा है। जैसे हमारे पास आते हैं तो हम उनको कारोबार करने देते हैं, उनको इनके साथ हम उनका ताउन करते हैं उनके साथ। मंसूर भाई आखिरी आपसे ये सवाल है जी, हमने अपने बहुत सारे जो क्लाइंट्स हैं उन्हें चीज़ें बना के भी दी हैं, ये जी बना के दी हैं, कैटल का हम करवाते रहे हैं। अब लेट सपोज़ कोई हमारा क्लाइंट आता है या ये बात बोलता है कि जी डेयरी फार्म का मैं काम करना चाहता हूँ, मुझे इसका एक्सपीरियंस नहीं है, पहली चीज़। दूसरी चीज़ ये कि मुझे आप ये फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करके दे सकते हैं कि आप मुझे ये चीज़ें दिलवा दें और थोड़ा सा गाइड कर दें कि मैं बिज़नेस को कैसे रन करूँ, ये फैसिलिटीज़ आप प्रोवाइड करके दे सकते हैं? हाँ जी बिल्कुल। देखें अगर कोई नया बंदा है जिसको इस कारोबार के बारे में, इस बिज़नेस के बारे में पता नहीं है, वो बिल्कुल नया है, तो उनके साथ हम ये ताउन कर सकते हैं कि वो अपनी जगह तो खुद बना लेंगे। बाकी उनके साथ जैसे जानवर हो गए या उनको कुछ हमारे से तजुर्बा चाहिए होगा तो हम उनको तजुर्बा बता देंगे। जो जैसे भैंसों के बारे में अगर कोई उसको जिस तरह का तजुर्बा नहीं है, वो बीमारी के हिसाब से या वनडे के हिसाब से, या उनको भैंसें चाहिए, वो कह रहे हैं मुझे चीज़ें दिला दो क्योंकि मुझे पता नहीं है कि भैंस कौन सी अच्छी है या किस तरह की भैंस है,
तो उनके लिए हम उनके साथ ताउन करेंगे, उनको चीज़ें भी दिला देंगे और उनको जितना भी हमसे हो सके हम उनके साथ ताउन करेंगे। मोहसिन भाई, एक भैंस जो है वो किस अमाउंट से शुरू होती है और कहाँ तक एक दरमियानी या अच्छी भैंस मिल सकती है जो कि आपके इस बिज़नेस को रन कर सके, और कितना टाइम लेती है भैंस जो है वो दूध की सप्लाई को बेहतर करने के लिए? देखिए, मौसम के हिसाब से भैंसों का रेट होता है। गर्मियों के अंदर थोड़ा भैंसों के रेट ज़्यादा होते हैं और सर्दियों के अंदर रेट थोड़े गिर जाते हैं भैंसों के। अभी इस वक्त जो रेट चल रहा है मैक्सिमम 1,60,000 से लेकर 3 लाख रुपए तक की भैंस है। मतलब अच्छी नस्ल वाली जैसे भैंस है वो अच्छी भैंस है, सेहत में अच्छी है। 2 लाख से कम की अगर हाँ 2 लाख से कम, मतलब 1,60,000 से लेकर 1.5 से लेकर आप 3 लाख रुपए तक की भैंस लगा लें, आपको मिल जाएगी। अच्छी भैंस जो होगी वो 3 लाख रुपए की मिलेगी। 1.5 लाख से 2 लाख तक की जो भैंस है उसका एवरेज जो है वो क्या दूध निकल रहा है? 1.5 लाख से 2 लाख की जो भैंस का एवरेज है वो तकरीबन आप ऐसा समझ लें 12 किलो 24 घंटे का। फिर वो जिस तरीके की भैंस होगी उस हिसाब से उसकी प्रोडक्शन बढ़ जाएगा। हाँ ऐसे ही। इस वीडियो का व्यूअर्स यहीं ख़त्म करते हैं और हम बहुत बहुत शुक्रिया अदा करते हैं मोहसिन भाई का कि वो इतनी टाइम हमें उन्होंने दिया, इन्फॉर्मेशन बहुत ज़्यादा प्रोवाइड करी, ये चीज़ें बताएं कि 1 एकड़ का क्या सेटअप है, 2000 गज पे किस तरीके से कारोबार किया जा सकता है, 1000 गज पे कैसा कारोबार होता है। इस वीडियो को अगर हम मोहसिन भाई एक कंक्लूड करें तो आप ये सिर्फ बताइए नए लोगों को इस कारोबार में आना चाहिए, और क्योंकि बरकती काम बिल्कुल है, किस हद तक कारोबार को इसको बढ़ाना चाहिए और क्या रिक्वायरमेंट है? बिल्कुल, मैं तो कहता हूँ क्योंकि मेरा असल काम ये नहीं है, असल मेरा काम दूसरा है, अपना दूसरा हमारा बिज़नेस है। मगर ये जब हम लोग इस फील्ड में आए तो हमें ये लगा कि भाई ये 12 महीने काम चलने वाला है। जैसे अभी जितने भी लॉकडाउन है या कुछ और मसले मसाइल होते हैं, ये है कि 12 महीने वाला काम है, ये इसमें अच्छा प्रॉफिट है, आप साइड बिज़नेस है ये। हम इसको अपना 12 महीने कारोबार चला सकते हैं, चाहे वो कुछ भी हो। मतलब ऐसा है कि ये अपना काम अच्छा है और हम इसको चला सकते हैं। 12 महीने का काम है डेयरी फार्म का काम। वीडियो का व्यूअर्स यहीं ख़त्म करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया अदा करते हैं मोहसिन भाई का कि उन्होंने हमें अपना कीमती वक्त दिया। पीछे मज़ीद वीडियो में नज़र भी आ रहा है, काफ़ी काम हो रहा है, लेकिन फिर भी वो हमारे साथ पूरा टाइम रहे। बहुत ज़्यादा जो है वो उन्होंने इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करी। कमेंट सेक्शन में बिल्कुल हमें कमेंट करिएगा, कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए हो हमारे चैनल के ज़रिए या आप मोहसिन भाई से रब्ता करना चाहते हो तो हमसे बिल्कुल रब्ता करिएगा, हम जो है वो इनसे आपको ज़रूर मिलवाएंगे। और इस जगह से रिलेटेड जो भी सवाल हो वो लाजमी हमसे करिएगा। अगर आपने अब तक चैनल लाइक या सब्सक्राइब नहीं करा तो इसे ज़रूर लाइक और सब्सक्राइब करिएगा। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम।